मछली मरे गर्मी करना डाल मच्छी खाते ना चल ना भैया वाहिद तो बनी है मछली मुर्गा ले हाँ वो पतला ऐसे डरते हो यार मछली को उतने हाँ आधा चेंज हो गया पूरा हाँ हाँ का उल्टा गया था लेना रे मला तो दे भैया मला 1% के दिवस होता मला 3% के देता उसका ढाबा बनेगा इसने बनवाया ढाबा कैसे हाँ हाँ दिए हैं ना प्लेन का ना हाँ सुना था अपना मारने वाला नहीं शरीर हीरो मुझे याद आवाज नुकसान हो गया 10 मिनट चाहिए काम नहीं करे गर्मी भी है गर्मी भी तब होगा हाँ तो 2-4 मारती चौका घर में आग बात का दुखो किस सारा मछली का है नहीं अच्छा